सबके गुड मॉर्निंग, प्रणाम। अगर किसी इंसान को खांसी के, टीबी के, बलगम के या सांस लेने में तकलीफ होता हो, ऐसा समस्या है, डायरेक्ट सेलिंग की कंपनियां है बेस्टीज, इसका 4 प्रोडक्ट आप लीजिए। 4 प्रोडक्ट 100% रिजल्ट मिल रहा है। पहला प्रोडक्ट है नीम, दूसरा एलोवेरा, तीसरा फ्लेक्स ऑयल और चौथा रेस्पो केयर। ये चारों प्रोडक्ट आप कितने से पुराना बलगम की बीमारी हो, खांसी की बीमारी, टीबी की तक बीमारी हो, 3 से 6 महीने लगातार कंटिन्यू यूज करिए। 100% रिजल्ट मिल रहा है और आपको भी मिलेगा। विश्वास करके यूज करिए। जिसे एलोवेरा दिन में 2 बार लेना है खाना खाने के पहले, नीम लेना है 2 बार खाना खाने के बाद, फ्लेक्स ऑयल लेना है 3 बार खाना खाने के बाद, रेस्पो केयर लेना है 3 बार, रेस्पो केयर लेना है 3 बार खाना खाने के बाद। ये 4 प्रोडक्ट आपका टीबी के मरीज है, चाहे बलगम का, चाहे सांस लेने में तकलीफ होता हो या कफ जम जाता हो, ये समस्या आप जूझ रहे हैं ना, ये 4 प्रोडक्ट आप यूज करिए। 100 के 100% रिजल्ट मिलेगा। अगर आपको हमारी बात पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्त। विश यू वेल्थ।